गुड मॉर्निंग। आज की लोकेशन तपन ने लेक साइड एक अच्छी सी ढूंढी है और तपन के घर के थ्रू होके जाएगी वो जगह। तो आज मैं तपन के घर पे जा रहा हूँ, फिर वहाँ से हम जाएंगे हमारी लोकेशन पे। वी रीच्ड आवर लोकेशन। अब तो टेंशन मत ले, तो मेरे को वहाँ पहुँचा दिया है जहाँ मुझे पहुँचने के लिए 3-4 घंटे लगते हैं। चल हो गया। हाँ भाई, ये तरफ अमेजिंग जगह पहुँच गया। नाश्ते का कुछ लाए हैं? क्विक स्नैक नहीं लाया आज कुछ भी? नहीं लाया वो चवाड़। आज हाइड एंड सीक से काम चलाएंगे। बाकी तो कुछ नहीं है मेरे पास भी कुछ नहीं है। नाड़ा नाड़िल्ले पो मस्त जगह पहुंच गया। तेरे को पता है पानी के ऊपर है ना, आवाज बहुत लंबी ट्रैवल करती है। तो अगर मैं इधर से कुछ जोर से बोलूंगा ना तो लगभग पॉसिबल है कि उस तरफ लोगों को सुनाई दे जाए। देखा नहीं था थोड़ी देर पहले वो मुर्गा वहां से भाग दिया था और यहाँ से उसने जवाब दिया था। ये मेरे को गाय का आवाज भी मेरे को लग रहा है उधर से आ रहा है लगभग। अपना कचरा अपने साथ। कुछ बड़ी लकड़ियाँ इनपुट देते रहेंगे। आज के कैंप साइट पे आ गए। तो कैंप साइट तो हमने ढूंढ लिया है भाई। आज 14 तारीख है तो हैप्पी उत्तरायण टू ऑल ऑफ यू। पतंग उड़ाइएगा, ध्यान से उड़ाइएगा। रास्ते पे जा रहे हो तो ध्यान रखना कि धागे वागे में गले वाले में लग ना जाए। तो ड्राइव स्लो। आज का तपन हमारा क्या क्या पर्पस है जो हमको यहाँ आके करना है। एक तो चाय बनानी है सबसे पहले, फिर बॉइल्ड पोटैटो मैश खाना। कोशिश करेंगे जितनी भी कुकिंग है वुड फायर में ही होगी। कैंप फायर में होगी। और हमारी आज की लोकेशन दिखा देते हैं। ये हमारी आज की लोकेशन है और ये हमने कैंप फायर पिट बनाया हुआ है। चलिए तो चलो शुरू करते हैं आज का कैंपिंग एडवेंचर। थोड़ा फायर स्टार्टर के लिए
फायर फाइटर गौरव भाई ला रहे। ये घास उठा गया। चलो ये मेरे को स्टैक दे देना इस तरफ। चला मैं ये करता हूँ, ऐसे नहीं। थोड़ा सा भपकेगा ही, डूब गया अभी। फूट रहा है। गौरव भाई एक्सपोर्टेड क्रैकिंग वुड्स। तो ऑब्वियसली थोड़ा बहुत आज पर भाई सुबह सुबह एक गलती कर दी थी मैंने। आज ठंड इतनी थी और मैं टी शर्ट पहन के आ गया। आज गलती की मैंने, अगली बार नहीं करूँगा ये थोड़ा गलती। पीछे हो जाए, थोड़ा पीछे हो जाए, लग जाएगा, थक जाएगा। डाल दे रहा है, डालते जा, डालते ही जा, एक डालते ही जा। एक अपने को खाली टिप जला ताकि सबका देख अभी की। ये है तिल गुड़ के लड्डू। लाओ तपन तपन शकरकंदी। ओहो, ये है चाय बनाने के लिए शक्कर और चाय पत्ती मिक्स ही लाए हैं हम। ये आज तो बस पानी भी है बॉईल करने के लिए। बॉईल करने के लिए ये एल्यूमिनियम फॉइल तपन भाई की छोटी प्लेटें हैं, पर जरूरत नहीं पड़ती, हम डायरेक्ट डब्बे से ही खाते हैं। तो ये बाकी औजार ठंडा हो गया बस होगा ना, अपने वाला पानी पीने की आदत लगानी पड़ेगी। नहीं इससे कुछ पूरा डाल दे, वो एग्जैक्ट मेजरमेंट ही है। छन्नी भी लाया हूँ। बस बराबर है। ये देख मस्त है ना। नहीं तो एक काम कर, खाली इसको 50 भाई वो 50% स्प्लिट कर दे इसको। वही कर रहा हूँ, सिर्फ इसको 50% ही करना बस, सेंटर से पतला हो जाएगा वो। अरे तो स्वीट पोटैटो लाया कि कौन सा लाया है? स्वीट पोटैटो लाया मैं तो। क्यों, कुछ और है क्या ये? वो ज़्यादा ही पत्थर जैसा है, इसलिए पूछ रहा। अरे ये बड़ा है ना। सूरण तो नहीं लेके छोटी है। सूरण खा लेंगे, उसमें क्या है। हाँ स्वीट पोटैटो ये। उसको खाली 50% स्प्लिट मारना, 4 मत करना। बॉईल आया कि नहीं आया? अभी तो बर्तन भी ठीक से गर्म नहीं हुआ। हो जाएगा। ऑयल तो इसलिए डाल रहा हूँ ना, खाली क्या है ऊपर की पतली जले, गलती से भी जल नहीं जाए ऐसा। और कुकिंग साइड है ना, हाँ उधर है, वो आ लो। वो साइड डाल दो। ठीक है, एक और मार दो। चाय में मस्त उबाल आ रहा है, देख। मग्गा उठा, ऐसे ऐसे घुमा और बाहर निकाल दे। फिर वो वाला पॉकेट इधर डाल दे, चिकन वाला। चाय में मस्त उबाल आ गया है। बस हो गई, चाय हो गई। ओहो ब्लैक टी का स्मेल है। एक नंबर, अच्छा आ रहा है ना। ऐसा लग रहा है होटल वाला आ रहा है। मैं ले आया ऐसा बोला। बहुत कड़ा हुआ एकदम, कड़क है, बहुत ज़्यादा कड़क है। सॉलिड कड़क है। कितनी मस्त खुशबू आ रही है। नहीं खुशबू आई कि नहीं आई तुझे? आई कि नहीं आई जरा? बहुत मस्त खुशबू आ रही है। पूरी शकरकंदी की खुशबू, पता है आलू की इतनी अच्छी खुशबू नहीं आती है। ओ भाई, आलू में जो फ्लेवर आ रहा है, जला हुआ बर्न टेस्ट, और शकरकंदी बहुत मस्त पक गई है। भाई चल तू खुश है, मेरे को अच्छा लगा। मैं नहीं खाने वाला शकरकंदी खाऊंगा आज। अरे मस्त।
और भाई एकदम मेरे अंदर तो ये सॉफ्ट हो गई है। एक बार इसका टेस्ट देख भाई, पोटैटो का टेस्ट देख, तो उसमें चारकोल फ्लेवर आ रहा है ना। मेरे को तो शकरकंदी खानी है। शकरकंदी है ना, मीठी मीठी लगती है ना, थोड़ी अच्छी लगती है। ये देखो, ये वाला आलू बहुत मस्त लग रहा है। शकरकंदी का फ्लेवर, मीठी मीठी कितनी अच्छी लग रही है। मैं जीभ जब इतनी मीठी मीठी, इतनी गरम गरम खाली। मर्डर किए हुए आलू, मैश पोटैटो तो हो ही गए, पोटैटो भी हुए अच्छे हैं। इस पे सॉस डाल के खाएंगे, मस्त लगेगा ना। इन्हीं माने बहुत मस्त लग रहा है शकरकंदी। ये थोड़ी रह गई है ना, थोड़ी अनकुक रह गई, आग दे दो उसको जलने के लिए। फॉइल तो जलेगा नहीं, तो फॉइल को ले जाना पड़ेगा साथ में। वही अपना कचरा जमा कर लेते हैं पहले। शांति है। बीच में एक जगह पे बहुत मस्त अंधेरा है, देख, परफेक्ट लोकेशन कैंप आउट करने के लिए। मछली देख, इधर है देख, देख मेरी उंगली का पत्थर का दो तीन है। आशा करते हैं ये वीडियो देखने में आपको उतना ही मजा आया होगा जितना हमें इसे बनाने में। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं अगले वीडियो में।